निकलना मुश्किल हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पे पूरी रोड पर बर्फ ही बर्फ पड़ी हुई है। ये अभी का नज़ारा है, राजधानी दिल्ली का नज़ारा है। गाड़ियाँ यहाँ से निकल नहीं पा रही, उनके टायर जो है स्किड कर रहे हैं। और आप देखिए कि आप पैदल पैदल जा रहे हैं स्कूटी होते हुए भी, क्यों? ये देखिए, ये नज़ारा देखिए, ये राजधानी दिल्ली का नज़ारा है जहाँ पर चारों तरफ बर्फ ही बर्फ पड़ी हुई है। ये देखिए, ये गाड़ी के बाहर इतने ओले पड़े हैं, यहाँ पर ये गाड़ी के बाहर भी ओले ही ओले हैं और चारों तरफ बर्फ ही बर्फ है।